और किसानों के लिए भी जो हो रहा है पूरी तरह से अमर्यादित है। जिस तरह से रोडों पर कीलें गाड़ी जा रही हैं, घेराबंदी किलेबंदी की जा रही है, ये पूरी तरह से लोकतंत्र की हत्या है। किसानों के साथ नाइंसाफ़ी है और हम कह सकते हैं इससे किसानों का हौसला और ही बुलंद होगा, किसानों का जोश और जज्बा और ही प्रबल होगा। आप सबको किसानों के साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।